अगर आपका गाड़ी का भी चेन में से ऐसा ही आवाज़ आता है तो ये काम करने से आपका आवाज़ चला जाएगा। आप पूरा वीडियो देखिए। अगर ऐसा ही आवाज़ आ रहा है तो इसमें कुछ भी नहीं करना है, थोड़ा इंजन ऑयल डाल दिया तो आवाज़ चला जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आवाज़ पूरा ख़त्म हो गया है, अभी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, ऐसा ही कंटेंट के लिए।